टिनाइटस मुझे पिछले 2 साल से था मैम। काफ़ी जगह मैंने ट्राई किया और अच्छे डॉक्टर के पास गया। तो मैम मेरे को रिलीफ़ नहीं मिला, दवाइयों से तो रिलीफ़ नहीं मिला। जी। फिर उसके बाद मैंने ऐड देखा आपका डॉक्टर स्पेक्ट्रा का, फिर मैंने कॉन्टैक्ट किया, जो कि कॉन्टैक्ट करने के बाद मैं विज़िट भी किया हूँ मैंने। और आपके यहाँ से जो भी मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है, मैं पहले से बेटर महसूस कर रहा हूँ और मोस्टली मुझे 50% अब रिलीफ़ है, जो कि ऐसा लग रहा है कि ठीक चल रहा है मेरा और मैं आगे ये कोशिश रहेगी कि ठीक-ठाक ही रहे और ये पूरा खत्म हो जाए।